आप खुद ही मिला लो ना। ये देखो आपके सामने ये वाला रखा हुआ है। ये देखिए एयर कंप्रेसर है एपेक्स हाइड्रोलिक का, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और देखिए उधर माल आया हुआ है। और ये देखिए फोम टैंक वगैरह रखा हुआ है। अभी इसका फिटिंग वगैरह का काम होगा। अगर आपको भी मशीन लेना है तो दिए हुए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं।